शिखा, मेरे लिए कोई ऐसी चीज़ बना दो जो मेरे जोड़ों के दर्द को ठीक कर दे। पैरों में बहुत ज़्यादा सूजन आ गई है, साथ ही साथ मुझे हड्डियों में बहुत तकलीफ़ रहती है। नसें जो हैं मेरी कई बार शून्य सी हो जाती हैं, हाथ पैर में झुनझुनी सी आ जाती है, किसी काम को करने का मन नहीं करता है। मेरे लिए कोई ऐसी चीज़ बना दो, ऐसा कहा मेरी सहेली ने। मैंने बोला, बिल्कुल तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हारे लिए एक ऐसी चीज़ बनाने वाली हूँ जो तुमको जॉइंट पेन से तुरंत आराम दिलाएगी, हड्डियों को मजबूत बनाएगी। हाथ पैर जो तुम्हारे सुन्न हो जाते हैं या नसों में कमज़ोरी आने लगी है, शरीर पूरा बदन दुखता है, वो सारी चीज़ें दूर होंगी। तो मैंने जो रेमेडी बनाई है दोस्तों, वही आपके लिए लेकर आई हूँ ताकि मेरा यूट्यूब परिवार इसका पूरा का पूरा फ़ायदा ले सके। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने फ्लैक्सीड का इस्तेमाल किया है। छोटी पुड़िया बड़ा धमाल ऐसा कहा जाता है। इतने छोटे छोटे से बीज होते हैं जो हमें 100 बीमारियों से बचाते हैं। 100 बीमारियों की एक दवा है। 1 चम्मच अलसी को रोज चबा चबा कर खाइए। चबाना पसंद नहीं है, कोई बात नहीं, ड्राई रोस्ट करके पाउडर बनाकर दूध के साथ लीजिए। दूसरी चीज़ जो कि मैंने इस्तेमाल की है वो है कलौंजी। इसे मंगरेल कहते हैं, बहुत से लोग इसे मतलब नाइजीला सीड या ब्लैक क्यूमिन सीड के नाम से भी जानते हैं। आप लोग क्या कहते हैं मुझे ज़रूर बताइए। कलौंजी के बीज जो होते हैं बहुत ताकतवर बीज होते हैं। इसका इस्तेमाल कम किया जाता है, इसे ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करते। 1/4 टीस्पून से ज़्यादा एक दिन में कलौंजी नहीं लेना है। मेथी की क्या बात करूं दोस्तों, मेथी के बीज सबसे ज़्यादा ताकतवर माने जाते हैं। फेनुग्रीक सीड, ढेर सारे पोषक तत्व होते हैं, कैल्शियम से भरपूर होते हैं। फेनुग्रीक सीड जॉइंट पेन, हड्डियों की कमजोरी, मांसपेशियों की अकड़न जकड़न की समस्या को दूर करते हैं। नसों में कमजोरी आ गई है या जिन्हें वेरिकोज वेन की समस्या है। वेरिकोज वेन क्या होता है पता है? घुटने के नीचे हमारे पैरों में नीचे पिंडलियों में नसों का गुच्छा इकट्ठा हो जाता है, शरीर की नसें दिखाई देने लगती हैं और बहुत ज़्यादा दर्द होता है। सारे दर्द को दूर करेंगे ये 3 ताकतवर बीज। 1 चम्मच मेथी, 1 चम्मच अलसी के बीज और 1/4 टीस्पून कलौंजी लेना है। कलौंजी की मात्रा आपको कम लेना है। आप भी लें इसे, अपने परिवार के सभी सदस्यों को ज़रूर दें। सेहत और सौंदर्य से जुड़े हुए हैं ये सीड्स। रात भर फुला के रखेंगे ना, ज़्यादा अच्छा है। मैं क्या करती हूँ दोस्तों, जब मैंने इस रेमेडी को खुद के लिए बनाया, मुझे भी घुटने में बीच में बहुत तकलीफ़ हुई थी जो काफ़ी हद तक मेरी ठीक हो गई है। बीच में कभी ठंड के मौसम में मुझे जब तकलीफ़ होती है, मैं वापस इन तीनों ताकतवर बीजों का प्रयोग करती हूँ। रात भर भिगा कर रखें। जब हम किसी भी अनाज को पानी में भिगाकर रखते हैं तो पानी में सोख किए हुए अनाज और ज़्यादा ताकतवर हो जाते हैं, इनकी जो गर्म तासीर है वो भी कम हो जाती है। तो यहाँ पर मैंने अलसी, मेथी के बीज और साथ ही साथ कलौंजी के बीजों को रात भर पानी में सोख किया था। सुबह आप देख सकते हैं तीनों सीड्स मेरे पानी में फूल चुके हैं और पानी में इनका सारा अर्क आ गया है। इसे आपको सुबह पीना है, खाली पेट पीना है। देखिए इसका असर, कॉन्स्टिपेशन की समस्या दूर होगी, आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करेगा, दिल के रोग के खतरे को टालता है। ये 3 अनाज, ये 3 बीजें, सीड्स चाहे ना तो 1 चम्मच छन्नी के ऊपर बचा हुआ मेथी, अलसी और कलौंजी 1/4 चम्मच डालना है, ध्यान रखिएगा। चबा चबा कर खा लीजिए। नहीं पसंद है चबाना, गुड़ मिलाकर खा सकते हैं आप। ये जो ड्रिंक है ये बहुत ज़्यादा ताकतवर है दोस्तों। मैं इसमें मिलाऊंगी थोड़ा सा गुड़ ताकि सभी इसे ले सकें। मैंने अपनी बेटियों को भी दिया। बच्चे भी बहुत ज़्यादा ऑफिस जाते हैं, काम करते हैं, कई बार उन्हें भी गर्दन में, हड्डियों में दर्द होने लग जाता है। ये कई बीमारियों से आपको बचाएगा। बदन दर्द से राहत मिलेगी। जोड़ दर्द, जो हमें जॉइंट पेन होता है, चलने फिरने में तकलीफ होती है, सारी चीज़ें दूर होंगी। 2 छोटे छोटे टुकड़े गुड़ के मैंने इसलिए डाले हैं कि गुड़ जो होता है आयरन से भरपूर होता है, खून की कमी को दूर करता है और मेरी इस ताकतवर जो ड्रिंक बनी है इसे और ज़्यादा टेस्टी बनाएगा ताकि आप लोग पी सके। नहीं तो आप लोग नहीं पिएंगे, फीका फीका बोलूँगी। हाँ, जो डायबिटिक पेशेंट हैं, मधुमेह के जो रोगी हैं, वो यहाँ पर बिल्कुल भी गुड़ का या शहद का इस्तेमाल नहीं करेंगे।
अगली रेमेडी जो हमें गठिया अर्थराइटिस से राहत दिलाती है, हमें नसों की कमज़ोरी, दबी हुई नस को ठीक करने का काम करती है, वो है दालचीनी, सिनेमन स्टिक। हम लोग इसका इस्तेमाल सिर्फ खाने में करते हैं, परंतु आप इसका इस्तेमाल सुबह उठकर इसे पानी में उबालकर छान कर लेना शुरू करिए। पुराने से पुराना नसों का दर्द है, नसों में ब्लॉकेज आ गई है, लकवा जैसी समस्या है, तब भी आप दालचीनी के पानी का सेवन ज़रूर करें। हार्ट अटैक के खतरे को टालता है दालचीनी का सेवन। बीपी को कंट्रोल करता है, कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करता है, वज़न को घटाने में मदद करता है दालचीनी का पानी। कैसे बनाना है? एक छोटा टुकड़ा सिनेमन स्टिक का लीजिए, इतनी सारी नहीं लेना है, केवल एक लकड़ी। तासीर गर्म होती है इसकी, परंतु अब ठंड का मौसम आ रहा है, इसलिए मैंने अपने परिवार के लिए सारी गर्म चीज़ों का इस्तेमाल बताया है दोस्तों, क्योंकि विंटर सीज़न आ गया है और जिन्हें अर्थराइटिस की समस्या है, जिन्हें नसों की कमज़ोरी की समस्या है, उन्हें तो बिल्कुल भी ठंडी चीज़ों को नहीं खाना है, उनसे परहेज करना है, गर्म चीज़ें ही लेना है। 2 टुकड़े दालचीनी के तोड़ के डाल दिए हैं, उबाल लीजिए, छान लीजिए। सुबह के समय कभी मेथी का पानी पीजिए, कभी कलौंजी का पीजिए, कभी तीनों को मिक्स करके लीजिए, या कभी केवल दालचीनी का पानी लीजिए। ये जो मैंने तेल बनाया है, ये तेल आपके पैरों में सूजन आ गई है, मोच आ गई है, अगर घुटने ठीक से मुड़ते नहीं हैं, मेथी और कढ़ी पत्ते के इस तेल से मालिश करना स्टार्ट करें। यहाँ पर मैंने 2 चम्मच मेथी में 1 कली लहसुन का भी डाला है। इस तेल को मैंने धूप में रखकर पकाया है। आप देख सकते हैं मेरी जो करी लीव्स हैं उनका कलर बदल गया है, क्योंकि धूप में रखी थी मैंने इस कटोरी को, ताकि अपने परिवार को ये तेल बनाकर बता सकूं या समझा सकूं इस तेल को मैंने कैसे प्रिपेयर किया है। नेचुरल तरीके से प्रिपेयर किया है। आपके यहाँ धूप नहीं आती है, आप डायरेक्ट मेथी, लहसुन और करी लीव्स को तिल्ली के तेल या सरसों तेल में मिलाकर पका लीजिए और फिर इस तेल से मालिश करें। मैंने इस तेल को छाना नहीं है। तो ये 3 ताकतवर बीज हैं, मेथी, अलसी और कलौंजी। इसका पानी भी पिएं। 1 चम्मच इसे चबा चबा कर आप लोग खा सकते हैं। सुबह लेंगे, खाली पेट लेंगे तो कोई भी रेमेडी ज़्यादा अच्छा वर्क करती है। आप चाहें तो इस पानी को उबालकर, छान कर, गर्म करके लें, क्योंकि विंटर सीजन में हमें कोई भी ठंडी चीज़ नहीं लेना है, गर्म करके लें। 1 चम्मच खाते समय आप चाहें तो इसमें गुड़ डाल के खा लें, अच्छा लगेगा। इसके अलावा अगले वीक दालचीनी का पानी लें, ताकि सभी तरह के पोषक तत्व शरीर को मिलते रहे और हमारा शरीर स्वस्थ रहे। और ये जो नेचुरल पेन किलर ऑयल है दोस्तों, ये आपके दर्द को तेजी से खींचेगा। घुटने में, कमर में दर्द है, इस तेल से मसाज करिए, रिजल्ट मिल जाएगा। मेरे परिवार को वीडियो कैसा लग रहा है, इन्फॉर्मेशन कैसी लग रही है, वीडियो जरा भी पसंद आया हो ना दोस्तों तो वीडियो को लाइक करें, शिखास किचन चैनल को सब्सक्राइब करें।